महीने दे विच बदलाव देखा जाएगा पंजाब जी की संभव एक महीने से बदलाव हो सकता है। बिल्कुल जी, क्योंकि तुसीं एक महीने की गल करते हो, दो तीन दिन की अज तक सौम नहीं चुकी पंजाब दे विच कितना वधिया काम हो रहा है। शराब पींदा कौन नहीं, इन्हां चो एक भी नेता दस दो जिहड़ा शराब नहीं पींदा। बाकी जिहड़ियां जिन्नियां भी सरकारां आईआं उन्हां तों बहुत तंग ने, सो उन्हां नूं आस दी किरण लभी भगवंत मान साहब चो कि बेरोजगारी खत्म होगी, एजुकेशन सिस्टम वधिया होगा, सेहत सेवावां वधिया होणगीआं, नशे घटणगे। उन्होंने तो पहले दसता सी भी कौन कौन हार रहे है, कौन कौन जित रहे है। सारे एम एल एज दी ड्यूटियां ला दियां सरकारी हस्पतालां च, कचहरियां दे विच रिश्वत चलनों हट गई, रजिस्ट्रियां जिहड़ियां रजिस्ट्रियां नूं सारा सारा दिन लग जांदा सी उह 3-4 घंटे च होण लग गईआं। अज कल बहुत ज़्यादा भी अनपढ़ लोग मतलब पॉलिटिक्स दे विच सीगे पहलां, तो तां करके उह स्टायर करदे सी। सत श्री अकाल, तुसी देख रहे हो द टीवी एन आर आई, ते मैं हां आशी। अज साडे नाल मौजूद ने एक अजिही शख्सियत जिन्हों तो बिना हर पंजाबी मूवी अधूरी है, ते पंजाब दे सीएम नए सीएम बन जा रहे भगवंत मान जिन्हों के जिगरी यार ने। जी हाँ, तुसी बिल्कुल सही समझा, साडे नाल मौजूद ने कॉमेडियन करमजीत अनमोल जी। सर बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा। थैंक यू जी। सर पंजाब दे सीएम तुहाडी बेस्ट फ्रेंड ने, ठीक है, जो सीएम बनन जा रहे हैं, तुहानू किदां दा फील हो रहा? बहुत खुशी हो रही है जी, साढ़े नाल दे और इकट्ठे पढ़े हैं प्लस वन प्लस टू तो, वो सीएम बन जा रहे हैं, बहुत ही खुशी है जी। सर पंजाब दे लोग उन्हां तो की उम्मीदा कर सकते हैं? पंजाब दे लोग पिछलियां मेरे ख्याल भी 70-75 सालों तो बाकी जिहड़ियां जिन्नियां भी सरकारां आईआं उन्हां तो बहुत तंग ने जी, सो उन्हां नूं आस दी किरण लभी भगवंत मान साहब चों, और पूरियां उम्मीदां ने कि बेरोज़गारी खत्म होगी, एजुकेशन सिस्टम वधिया होगा, सेहत सेवावां वधिया होणगीआं, नशे घटणगे, तो ये मतलब लोगों नूं उम्मीदां ने जी, और वो इन्हां ते बाखूबी काम भी करनगे। 10 तरीक नूं जदों रिजल्ट आने वाला सी, ਇਹ ਤਾਂ ਜਗ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਦਿੱਲੀ ਧੜਕਣ ਦਾ ਤੇਜ਼ ਹੋਈ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਧੜਕਣ ਤੇਜ਼ ਹੋਈ ਸੀ ਜੋ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ 10 ਵਜੇ ਹੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣਾ? ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧੜਕਣ ਤੇਜ਼ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ੋਰ ਹੀ ਸੀਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀਗਾ ਆਪਣੇ ਕੰਮ 'ਤੇ, ਆਪਣੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ 'ਤੇ, ਆਪਣੀ ਦ੍ਰਿੜਤਾ 'ਤੇ, ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਤਾ ਸੀ ਵੀ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹਾਰ ਰਹੇ ਆ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਜਿੱਤ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਜਦੋਂ 12-15 ਸੀਟਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅੱਗੇ ਸੀਗੇ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਚੱਲ ਪਏ ਸੀਗੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਗਏ ਉਦੋਂ ਨੂੰ 40 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਅੰਕੜਾ ਟੱਪ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਜੀ, ਪੂਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਰਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਖਿਆ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕੀ ਸੀ? ਬਸ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਾਇਆ ਜਲੇਬੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਜੱਫੀ ਪਾਈ ਘੁੱਟ ਕੇ, ਅਤੇ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਕਾਲਜ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਜਾਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸੀ ਕਿ ਪੋਲੀਟਿਕਸ 'ਚ ਜਾਣਾ? ਕੁਝ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਗਏ ਤਾਂ ਕੋਈ ਅਫਸਰ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਾਂ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੰਤਰੀ ਯੰਤਰੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਤਾਂ ਸਟਾਇਲ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਟਾਇਲ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਅਨਪੜ੍ਹ ਲੋਕ ਮਤਲਬ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ ਪਹਿਲਾਂ, ਸੋ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਟਾਇਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਬਟ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਨੌਲੇਜ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੈਡਿਕਸ਼ਨ ਕਰਤੀ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਨੇਤਾ ਬਣਨਗੇ ਉਹ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ ਜੀ ਗੱਲ ਅੱਜ। ਇੱਕ ਵਰਡ ਸੀ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ, ਇਹ ਸਭ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਜਿੱਥੋਂ ਦੁਨੀਆ ਹਾਲੇ ਦੂਰ ਆ, ਜੋ ਸਿਰਫ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਆ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਾਨੀ ਯਾਦ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਹੈ ਨਾ? ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਲਫੀ ਗਰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ ਹੋਣੀ ਫਿਰ ਤਾਂ, ਕੁਲਫੀ ਵੀ ਗਰਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਇਹੀ ਚੱਕਰ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮਿਆਂ ਤੋਂ ਹੀ ਜਦੋਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਸਾਡੀ ਸੁਰਤ ਸੰਭੜੀਏ ਦੇਖਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਕਟਾਕਸ਼ ਸੀਗਾ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ 'ਤੇ, ਕੁਲਫੀ ਗਰਮਾ ਗਰਮ। ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ 'ਤੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਦਰਦ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਅਤੇ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਹਾਸਿਆਂ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਚੁਟਕਲਿਆਂ ਨਾਲ ਆਪਣੀਆਂ ਕੈਸਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਸਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ 'ਤੇ ਹਾਸਾ ਲਿਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ 'ਤੇ ਹਾਸੇ ਲਿਆਉਣਗੇ।
सीएम बनते सारे जो रिजल्ट आने बाद उन्होंने ऐलान किए, कई ऐलान किए, एक ऐलान उन्होंने किया कि एक महीने के बदलाव देखा जाएगा पंजाब च, कि संभव है एक महीने से बदलाव हो सकता है? बिल्कुल जी, क्योंकि तुम एक महीने की गल करते हो, दो तीन दिन की अभी तक सौंभ नहीं चुकी पंजाब दे विच कि मतलब वधिया काम हो रहा भी सारे एम एल एज दी ड्यूटियां लातियां सरकारी हस्पतालों च, तो सारे कितने जाते हैं, वो सारा कुछ सिस्टम सारा ठीक हो रहा जी, लोग बहुत खुश ने जी। कचहरियों के रिश्वत चलनों हट गई, रजिस्ट्रियां जिहड़ियां रजिस्ट्रियां सारा सारा दिन लग जाता सी वो तीन चार घंटे होने लग गए जी। कल शब्द समारोह है ना खटकड़ कलां च, भगवंत मान लै रहे हैं कि तुसी भी उत्थे पहुँचोगे? बिल्कुल जा रहे हैं जी, पूरे सज धज के। ते पंजाब दे लोक है ना, उन्होंने वो कहा कि पंजाब दे लोकां एकदम बदलाव आएगा, जिहड़ा बदलाव तुसी एक बार देखा भी गया, डॉक्टरां नूं कहा गया सीगा कि टाइम ते पहुँचो, नौ बजे तो लेके दो बजे तक ड्यूटी होनी चाहिए, अगर कोई लेट हुंदा तो उहदा एक्शन लिया जांदा, ये तो की तुसी कहना चाहोगे? सही गल है जी, हर एक डिपार्टमेंट च होना चाहिए, बंदे पहला ध्यान नहीं देंदे सीगे ते हुण ध्यान देणगे, क्योंकि लोगों के सर्वेंट ने, सारे लोगों की सेवा दे विच ने, लोगों की देखभाल करन दे उन्हां नूं तनखाह मिलती है, सो उन्हें करना चाहिए जी, अपनी ड्यूटी ईमानदारी करनी चाहिए जी। सब सर एक सवाल हो रहा है कि भगवंत मान से शराबी तो नशेड़ी होने के दाग भी लगते रहे पहला है ना, तो विरोधी तो बोलते हैं जो कि शराबी होकर बयान देंगे या संसद से बोलते हैं, ये बारे तुम की कहना चाहोगे? शराब पीता कौन नहीं, इन्हों एक भी नेता दस दो जो शराब नहीं पीता, सारे शराब पीते हैं, वो शराब ने किसी का पुत तो नहीं मरवाया, वो शराब ने किसी गलत राह वाल नहीं भेजा, तो शराब अपने लिए उन्होंने गलत हो सकती होगी पर किसी के लिए तो नहीं गलत, पर नाले पंजाब का सूबा है जिथे सब तो वध शराब विकती है, तो वो शराब ही पीते हैं, लोगों का खून तो नहीं ना पीते जी। एक कलाकार होकर वो सीएम बने ने, कि पंजाबी इंडस्ट्री में उसका फायदा होएगा, पंजाबी इंडस्ट्री अगे वध सकती है उन्होंने सीएम बनने नाल? बिल्कुल जी बिल्कुल वधूगी, क्योंकि उन्हां नूं पता है कलाकारां दीआं समस्यावां दा भी की चाहिए, वो भली भांत जाणू ने, वो सारिया समस्यावां दूर होणगीआं। सर तुहाडा आने वाला प्रोजैक्ट कहड़ा है? बापू नहीं मानता मेरा फिल्म है, एक हनीमून फिल्म चल रही है, एक निक्का मोटा सीरीज चल रही है, तो काफ़ी कुछ है जी आने वाला, यार मेरा तितलियां वर्गा फिल्म आने वाली है जी, काफ़ी फिल्म ने। सर तुसी कोई अपना गीत गा के सुना सकते हो जो तुहाडा फेवरेट हो, तुसी खुद गाया होवे थोड़ा जिहा साडे दर्शकां नूं? ना मैं बोला ना तू बोले, ना मैं डोला ना तू डोले, नैन समुंदरों डूंगे निया डुब के मरिए, आ जा दोवें नैणा दे नाल गल्ला करिए, नी आ जा दोवें नैणा दे नाल गल्ला करिए। बहुत खूब सर, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब सर। सर तुसी कोई बचपन का किस्सा, सॉरी जो तुसी कॉलेज में पढ़ते सी, कोई किस्सा तुसी शेयर करना चाहोगे साडी ऑडियंस नाल जो तुसी भगवंत मान पहली बार मिले हो? हाँ जी, पहली बार असी लाइब्रेरी के पिछे एक बोर्ड है उत्थे मिले सीगे, सब तो पहला कॉलेज के विच मेरा काफ़ी नाँ हो गया सीगा, मैं काफ़ी कंपीटिशन लड़े, तो वो मेरे को कि मैं भी यह जहाँ मतलब कॉमेडी करदा भी जो हूँ कोई भी कंपीटिशन होया तो मैनू जरूर दसी, मैनू नाल लैके जाई, फिर असी इकट्ठे जान लगे जी, तो मेरा ख्याल है पंजाब के अद्धे कॉलेजों के असी परफॉर्म किया, और शहीद ऊधम सिंह सरकारी कॉलेज सनाम के लिए बहुत सारिया ट्रॉफियां जीतियां जिहड़ियां अज भी उत्थे कॉलेज पईआं होंगे। सर अपना कोई मशहूर डायलॉग बोल के सुनाओ जो फनी होवे, साडे दर्शकों दी चेहरे ते स्माइल आवे। ये जिहड़ी जनानी ना दा जीव है ना मरुआ, ये बंदे दी मत मार लैंदा जी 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 बोल। पहला रब ने बनाई सृष्टि, फिर कीता दस दिन राम, फिर बनाया बंदा, फिर किया भी दिन राम, फिर बनाई जनानी, फिर ना बंदे ने आप राम किया ना रब ने किया। जी बहुत खूब, बहुत खूब लगता साडे दर्शकों के भी चेहरे ते स्माइल आ गई होनी। तुसी साडे दर्शकों को कोई सुनेहा देना चाहोगे पंजाब की जनता को? यही है कि यकीन रखियो जी भगवंत मान साहब तुहाडे सेवा दे विच हाजिर ने, और तुहाडे सच्ची मुच्ची चंगे दिन आने वाले ने, सो पंजाब खुशहाली वाल जा रहा है, पहला पैर पुट लिया तो अगे अगे देखते जाओ, बहुत ही खुशियां होने वाली ने पंजाब के। सर बहुत बहुत धन्यवाद, तुसी सानू आपदा कीमती टाइम दिता। थैंक यू जी, थैंक यू मेहरबानी। तो यह सन साडे नाल करमजीत अनमोल जी, जिन्हां ने भगवंत मान ते बहुत सारी यादा, बहुत सारे पुराने बचपन दादा साडे नाल शेयर कीतियां साडे दर्शकों दसी। कैमरामैन सुनील दे नाल मैं आशी वर्मा द टीवी NRI।